दोस्तों स्वागत है आपका हर्बल हेल्थ चैनल में। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए एक ज़बरदस्त काढ़ा जिसको आप रोज़ाना बनाकर दिन में 2-3 मरतबा आप ले सकते हैं, जिससे आपका नज़ला ज़ुकाम खांसी बहुत ही जल्द ख़त्म हो जाएगा। ये बहुत ही आसान है और बहुत ही लाजवाब है। तो दोस्तों आपको क्या क्या लेना है, सबसे पहले आपको एक गिलास पानी लेना है, तकरीबन 200 ml पानी है ये। उसके बाद आपको 5 ग्राम अदरक लेना है। अदरक के बाद आपको 3 ग्राम दालचीनी लेनी है और आपको 4 लौंग लेनी है। ये सब चीज़ें हमारे किचन में मिल जाती है। और फिर आपको 2 चम्मच शहद की लेनी है। अब इसको बनाने का तरीका हम आपको बताते हैं कैसे आपको बनाना है। तो दोस्तों ये जो अदरक है, हमें इसको अच्छी तरीके से सिल पत्थर होता है उस पर डालकर अच्छी तरीके से इसको थोड़ा बारीक कर लेना है, ज़्यादा बारीक भी नहीं, दरदरा करना है इसको। तो ये हमने दरदरा कर लिया है, ये रखा हुआ है। अब हमें ये पानी में पकाना है। तो दोस्तों अब हम इसको एक फ्राईदान में डालकर पकाते हैं। ये 1 गिलास पानी हमने फ्राईदान के ऊपर रख लिया है और अब हम इसमें तमाम चीज़ें डाल देते हैं। देखिए पानी में उबाल आ चुका है। हम ये अदरक और ये दालचीनी और लौंग, इसको अब हमें इतना पकाना है कि ये आधा गिलास बाकी रहे। आपका कितना भी पुराना नज़ला ज़ुकाम खांसी हो, इंशाअल्लाह सब बहुत ही जल्द ख़त्म हो जाएगा। फ्रेंड्स देखिए बहुत ही जल्द हमारा ये काढ़ा बनकर तैयार होने वाला है। पानी बहुत कम हो चुका है। ये हमें तकरीबन 10-12 मिनट पकाना पड़ता है। दोस्तों हमारा ये काढ़ा पककर तैयार हो चुका है। अब हम इसको गिलास में डाल लेते हैं। इसे हमें छानकर गिलास में डाल लेना है। ये देखिए दोस्तों आधे गिलास बचा है। अब हम इसमें 2 चम्मच शहद की मिला लेते हैं। हमने इसमें 2 चम्मच शहद की मिला दी है। अब हम इसको गरम गरम ही, जिस तरह से हम चाय पीते हैं, इसको पीना शुरू करेंगे। और तकरीबन 8-10 दिन तक दिन में 2 मरतबा भी आप इसको पी सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको और अच्छा रिज़ल्ट चाहिए तो इसके साथ आप एक चटनी लगा लीजिए, लाउक सपिस्ता खैर शंबरी हमदर्द कंपनी की ले लीजिए और ज़बरदस्त रिज़ल्ट आएगा। 5-6 दिन में आपका नज़ला ज़ुकाम, छींके आना सब बंद हो जाएगी। और दोस्तों अगर आप इससे अपना वज़न भी कम करना चाहते हैं तो ये वज़न कम करने के लिए भी बहुत अच्छा है। सिर्फ आपको इसमें एक चीज़ और बढ़ानी पड़ेगी। ये तमाम चीज़ें डालकर आप इसमें थोड़ा आधा नींबू का रस इसमें डाल दीजिए। उसके बाद शहद डालकर आप इसको पीजिए। 3-4 महीने तक आप इसको लगातार पीजिए, खाली पेट सुबह में और खाली पेट शाम में। बहुत ही जल्द आपका वज़न भी कम होना शुरू हो जाएगा और आपका पेट घटना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों कैसी लगी आज की हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिए। आज के लिए इतना ही काफ़ी। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। दोस्तों हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो दूसरों तक पहुंचाए ताकि जो भी परेशान हो वो आपको दुआएं दे सके और इस नुस्खे से फ़ायदा उठा सके। आज बहुत ही आसान नुस्खा है, बहुत ही लाजवाब नुस्खा है। आप इसको कीजिए, इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द आपको रिज़ल्ट मिलेगा।